सो हे गाइस, फिर से न्यू वीडियो इलेक्ट्रो होम्योपैथिक मेडिसिन में आपका स्वागत। तो आज का जो मेडिसिन है वो बहुत ही मेडिसिन महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं, जिस मेडिसिन का नाम है कोएक्स कफ सिरप। ठीक है, ये आपको बहुत ही अच्छा मेडिसिन है। आप कहीं भी होम्योपैथिक मेडिकल मिल जाएगा। आपको कोएफ सिरप कौन कौन सा उपयोग में लेना है, ठीक है, ये कौन कौन सा बीमारी में लेना है, इसी के बारे में बात करने वाले। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताते हैं कौन कौन सा बीमारी में लिया जाता है मेडिसिन, जिसका नाम है कोएक्स सिरप। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यह एक कफ सिरप है जो हर खांसी से छुटकारा दिलाता है, अर्थात काली खांसी, दमे से होने वाली खांसी में भी लाभदायक है। अर्थात धूम्रपान से होने वाली खांसी, जैसे सूखी खांसी, बलगम खांसी एवं एक्जिमा से होने वाली खांसी में भी उपयोगी है। यह प्रभावशाली ढंग से श्वास नली स्राव को पतला करता है और इसे आसानी से निकाल बाहर करता है। यह नई पुरानी खांसी तथा सांस फूलने के बीमारी में लाभदायक है। यह श्वसन प्रक्रिया को आरामदायक बनता है। यह श्वास नली शोथ को आम सर्दी जुकाम से जुड़ी श्वास नली को अवरोध से मुक्त कराता है। और ये मेडिसिन आपको कहीं भी होम्योपैथिक मेडिकल में मिल जाएगा, वहाँ से आप आसानी से ये खरीद सकते हो। और आपको किसी प्रकार की खांसी हो तो आप इसे एक ढक्कन सुबह और एक ढक्कन शाम को ले सकते हैं। और चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन कॉल कर दिएगा, ताकि नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें तो आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत पहुंचे। हम हर रोज नए नए मेडिसिन के बारे में अपलोड करता हूँ वीडियो। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।